नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। मैं हमेशा ही आपको बहुत ही आसान और असरदार घरेलू नुस्खे बताती हूँ। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि मेरा वीडियो आपको कितना अच्छा लगता है और कैसे आप इसका उपयोग करते हैं। बदलते मौसम के साथ साथ और वातावरण में उपस्थित दूषित हवाओं के संपर्क में आने से सर्दी जुकाम खांसी होना एक आम बात है। सर्दी जुकाम खांसी यह छोटी मोटी तकलीफ़ होती है, लेकिन इसकी वजह से हमारी रोज़ की जो रूटीन है वह ख़राब हो जाती है। सिर में दर्द, बंधना, गला बैठना, इन सभी दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ खांसी के लिए बहुत ही असरदार घरेलू नुस्खा। वह चाहे सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो या फिर आप कई दिनों से इस खांसी से परेशान हैं, इन सभी में यह बहुत ही असरदार घरेलू नुस्खा है। इन सभी में यह बहुत ही कारगर होगा। इसको खाने से 2 दिन में ही आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। चाहे वो बच्चे हो, बूढ़े हो, कोई भी हो, इस दवा को ले सकते हैं। बिल्कुल आजमाया हुआ 100% असरदार यह नुस्खा है। इससे आपको बहुत ही राहत मिलेगा। कैसी भी खांसी हो, आपको तुरंत इससे राहत मिलेगा। आपको क्या करना है, अदरक लेना है, थोड़ा सा गुड़ लेना है। यदि काला गुड़ रहेगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और घी लेना है। यह घर का देसी घी है, आप मार्केट का भी घी ले सकते हैं। क्या करेंगे, अदरक को छीलकर इसको अच्छी तरह से कूट कर पेस्ट बना लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सर में भी पीस सकते हैं। आपको तवा गरम करना है, उस पर जो घी लिए हैं उसको डाल दीजिए और उसमें गुड़ और अदरक मिलाकर उसका पेस्ट तैयार करके अच्छे से पका लीजिए। दिखा रही हूँ। जब यह पक जाए तो इसको किसी कटोरी में निकाल लीजिए। यह मिश्रण मैं बच्चों और बड़ों दोनों के लिए बनाई हूँ। आप 2 साल के बच्चों को यह मिश्रण पिला सकते हैं। ये जो घोल है इसमें का पतला वाला, आप यह बच्चों को पिलाइए, क्योंकि ये जो ठोस चीज़ है इसको बच्चे खाएंगे नहीं, उगल भी सकते हैं। लेकिन इसको पिलाने से आपके बच्चे की खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बार बार दवा पिलाने का झंझट ही नहीं रहेगा। और ये जो मिश्रण है यह बच्चे बूढ़े दोनों खा सकते हैं। इसको खाने से 2 दिन में कैसी भी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, किसी भी प्रकार की खांसी हो, बिल्कुल ठीक हो जाती है। किचन में उपलब्ध चीज़ों से बन भी जाता है और यह खाने में भी स्वादिष्ट लगता है और इससे खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है।